ये जो वीडियो डाली है ना मैंने, इस वीडियो में कुछ भी ना होता, मैं भी पता हो, ये खाली आग दिखा रखी है मैंने इस पे। लेकिन जो ये रियल वीडियो है ना, फायर प्लेज 10 आवर्स लिखोगे आप, या फिर मेरे वीडियो के ऊपर या नीचे आ रही होगी वीडियो, तो भाई देखोगे इस पे 150 से प्लस मिलियन, 150 मिलियन प्लस व्यू होगा इस वीडियो पे 10 घंटा के। और उसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ यही है जैसे मैंने दिखाई है, सेम यू ही है, और वो लेकिन 10 घंटा की बना दी। अब सोचो कि भाई कुछ भी चल सकता है यूट्यूब पे, इसलिए भाई बनाते रहो। मेरा तो बताने का फर्ज है, मैंने बता दी, नहीं तो आप डालियो यूट्यूब पे फायर प्लेज 10 आवर, तो भाई आपके सामने जो वीडियो आएगी ना 10 घंटा की, उसे देखिए, उसमें कुछ भी नहीं रहेगा, सिर्फ एक आग चलती रहेगी, और उस पर 157 मिलियन से ऊपर व्यू है, देख लो।